तो हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास आई है i20। इसमें प्रॉब्लम है लेट स्टार्टिंग की। जब गाड़ी अपन सुबह के टाइम स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी लंबा सेल्फ लेके कभी कभी बैटरी भी डाउन हो जाती थी। तो हमने इसको चेक किया तो इसके हीटर प्लग ख़राब हो चुके थे। तो हमने इसके नए हीटर प्लग मंगा लिया है। देखिए, आप इसको चेक करके आपको बताते हैं नए हीटर प्लग और पुराने हीटर प्लग में क्या फ़र्क है।